क्या आपके कान के आसपास के एरिया में दर्द होता है? क्या आपके कान के आसपास से क्लिकिंग साउंड आती है, क्लिक क्लिक की? या आप जब मुंह खोलते हैं या खाना खाते समय जब दांत से दांत मिलाते हैं तो आपको यहाँ कहीं दर्द होता है? और क्या ये दर्द आपके कभी कभी सर में या गर्दन तक भी आता है? और आपको कान में कुछ हर समय भरा भरा सा लगता है, लेकिन कान के डॉक्टर को दिखाने में पता चलता है कान तो आपका ठीक है। अगर आपको ऐसी कोई दिक्कत है तो ये आपकी टीएमजे ज्वाइंट से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है। हाय, मैं डॉक्टर रजनीश साहू, कानपुर उत्तर प्रदेश से। मैं एक ओरल मैक्सिलोफेशियल सर्जन हूँ। अगर आपको इनमें से किसी भी तरह की दिक्कत है तो मैं आपके काम आ सकता हूँ। ये जबड़े का एक जोड़ होता है जिसको हम लोग टीएमजे ज्वाइंट बोलते हैं, टेम्पोरो मैंडिबुलर ज्वाइंट। इसका काम होता है हमारे जबड़े को ऊपर नीचे खोलना, बंद करना, आगे पीछे और साइड टू साइड मूवमेंट करना। इस जबड़े के जोड़ में कुछ हड्डियां, कुछ डिस्क, कुछ मांसपेशियां होती हैं। कई बार हमें उनकी दिक्कत होने की वजह से इस तरह का दर्द होता है जो कि बहुत मुश्किल से डायग्नोस हो पाता है। कारण इसकी डायग्नोसिस के लिए क्या होता है कि हमारा ये जो एरिया है फेस का, इसमें कई स्पेशलिटीज काम करते हैं, जैसे ईएनटी डॉक्टर्स, कुछ डेंटिस्ट भी, दांतों का दर्द भी इस रीजन में आता है तो डेंटिस्ट भी इस एरिया में काम करते हैं, न्यूरोसर्जन्स, न्यूरोफिजिशियंस और मैक्सिलोफेशियल सर्जन्स। तो हम लोग ये कॉमन एरिया शेयर करते हैं जहां पर इस तरह की बीमारी की डायग्नोसिस ही हो पाना काफी मुश्किल होता है। तो आपको ऐसी अगर कोई प्रॉब्लम है तो आपको जरूरत है एक मैक्सिलोफेशियल सर्जन की। थैंक यू।